दोस्तों आखिर क्यों ये आदमी अपनी बेटी की उम्र के लड़की को गंदे गंदे इशारे कर रहा है। लड़की को बहुत गुस्सा आता है और उस आदमी के पास जाकर खिंच के एक थप्पड़ लगाता है, लेकिन फिर भी ये आदमी गंदे इशारे करना बंद नहीं करता। तो दोस्तों आखिर ये आदमी इन गंदे इशारे करके कहना क्या चाह रहा है, देखने से पहले श्री राम का नाम लेकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों दरअसल इस आदमी का दोस्त आता है और लड़की से कहता है ये आदमी गूंगा है, मैं इस आदमी को बहुत अच्छे से जानता हूँ, ये जरूर आपको कुछ बताना चाहता है। फिर ये आदमी इस लड़का को वही इशारा करके बताता है, लेकिन इस बार लड़का समझ जाता है और लड़की को बताता है कि एक बच्चा आकर कार के साइलेंसर में केला घुसा दिया, इसकी वजह से आपकी कार स्टार्ट नहीं होगी।